ठीक है जी, तो बात करते हैं आज की वीडियो के बारे में कि आज की वीडियो किस बारे में है। इट इज़ अबाउट द गिफ्ट्स दैट आई हैव रिसीव्ड ऑन माई बर्थ। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अनदर वीडियो ऑफ लाइफ विद अनम रहमान। आई होप कि आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही है एंड यू आर लाइकिंग माई कंटेंट। आई एम ट्राइंग कि मैं कुछ इंटरेस्टिंग भी लेके आऊँ, थोड़ी एंटरटेनमेंट बेस्ड भी हो, कुछ वीडियोस ऐसी हों जिससे आपको नॉलेज भी मिल रही हो। सो आई एम ट्राइंग टू कवर ईच एंड एवरी पार्ट। अभी रिसेंटली मैंने वीडियो बनाई थी अबाउट माई रिकमेंडेशंस ऑन नेटफ्लिक्स। आई होप कि आपने वो भी देखी होगी। बात करने लगे हैं अबाउट द गिफ्ट्स जो मैंने रिसीव किए ऑन माई बर्थडे। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू टू ऑल माई फ्रेंड्स, माई फैमिली, माई स्टूडेंट्स, माई कलीग्स फॉर विशिंग मी ऑन माई बर्थडे एंड ट्राइंग टू मेक इट अ गुड वन। सो मैंने बहुत ही अच्छी अच्छी विशेस रिसीव की विच मेड माई डे अमेजिंग। और मुझे पता चला कि सब जो हैं वो कितने अप्रिशिएट करते हैं और कितनी दुआएं होती हैं वो आपको बहुत ज़्यादा एक चीज़ है कि किस्मत को बदलने वाली चीज़ सिर्फ एक है और वो दुआ है। एंड जब मैंने इतनी सारी दुआएं जब रिसीव की तो आई वॉज फीलिंग सो हैप्पी, सो ब्लेस्ड, सो लकी। अभी मेरी रिसेंटली बर्थडे गुजरी है और मुझे कुछ गिफ्ट्स भी मिले हैं, तो मैंने सोचा कि एक वीडियो बनाई जाए जिसमें मैं शेयर करूं कि मैंने क्या क्या गिफ्ट जो हैं वो रिसीव किए अपनी बर्थडे। फर्स्ट गिफ्ट जो कि मुझे मिला है फ्रॉम माय यंगेस्ट सिस्टर सनिया। थैंक यू सो मच फॉर गिविंग मी सच अमेजिंग गिफ्ट्स। तो आप कहेंगे कि ये लड़की हमेशा सेफोरा करती रहती है, अब मैं क्या करूँ। आई एम माशाल्लाह से सो लकी के मुझे जो है ऐसे गिफ्ट्स मिल रहे हैं। तो जो गिफ्ट हैम्पर है फ्रॉम सनिया, आपके साथ शेयर करती हूँ कि उसमें क्या क्या है। तो फर्स्ट थिंग इज दिस बेयर मिनरल्स की है। दिस इज बेसिकली टिंटेड मॉइस्चराइजर एंड इसमें SPF भी है और ये बेयर मिनरल्स की है। तो आई विल ट्राई एंड आई एम वेरी एक्साइटेड कि मैं इसको ट्राई करूँ और देखूँ कि इसके कैसे रिजल्ट्स आते हैं। सो लेट्स सी। सेकेंड थिंग इज दिस बाथ एंड बॉडी वर्क्स का बॉडी मिस्ट 1000 विशेस। और ये इसकी पैकिंग भी बड़ी अच्छी है, इसको मैं अपने हैंड बैग में भी रख सकती हूँ, ठीक है। और इसकी मिस्ट कैसी है, इट्स सो फ्रेश एंड आई रियली लाइक बाथ एंड बॉडी वर्क्स की जो मिस्ट है, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। नेक्स्ट इज दिस YSL का, ये क्या है, दिस इज बेसिकली अ प्राइमर, ठीक है। और इसकी पैकिंग ऐसी है, इस तरह की पैकिंग में है। सो आप देखें कि कितनी ही ज़्यादा मज़े की है। अंदर से कुछ इस तरह से है और ये ऐसे है। इसके अंदर जो है ना, इसको आप मेकअप करने से पहले अपने मुंह पे अप्लाई करेंगे, ठीक है। और इट विल मेक योर कॉम्प्लेक्शन वेरी स्मूथ एंड योर फेस वेरी नाइस एंड वेरी डिसेंट, ठीक है। नेक्स्ट थिंग इज दिस अगेन बेयर मिनरल्स का है। आई थिंक सनिया जो है शी इज़ लाइकिंग दिस ब्रांड सो मच, दैट्स वाई। ये जो है ना सेटिंग स्प्रे है बेयर मिनरल्स का। उसके बाद ये काइली का लिपस्टिक है, ठीक है। और इसका शेड जो है इट्स लाइक पीची। मैं इसको ट्राई करके फिर आपके साथ शेयर करूँगी, ठीक है। पीच परफेक्ट का सेटिंग पाउडर है, इसका मेरे पास जो है वो पापा डोंट पीच मी ब्लश भी है विच इज़ वेरी नाइस और
वो जब भी आप फेस पे अप्लाई करते हैं तो इट लुक्स लाइक रियली फ्रेश थिंग, इट गिव्स अ ग्लो, बट यू नो उतना शिमरी नहीं होता बट ग्लोई स्किन हो जाती है। एंड पे 2 चॉकलेट्स भी हैं बिकॉज शी नो दैट आई हैव अ स्वीट टूथ एंड आई रियली लाइक यू नो मीठी चीज़ें मुझे बहुत ज़्यादा पसंद हैं। So moving to the gift which is from my mom, and I love you so much and you're the best person in this whole world, and thank you so much for this amazing gift that you have given. इसकी box, इसकी packaging ही बहुत ज़बरदस्त है। और अंदर क्या है, अंदर ये वॉच है। और आपको पता है मुझे जो है ना वॉचेस बहुत ज़्यादा पसंद है और मैं हमेशा पसंद करती हूँ वॉच पहनना। तो शी हैज़ गिफ्टेड मी वन ऑफ माई मोस्ट फेवरेट थिंग विच इज़ अ वॉच। क्लैपिंग, थैंक यू फ्रॉम माई मदर इन लॉ। सो आई एम अ वेरी लकी पर्सन टू हैव बोथ मदर एंड मदर इन लॉ, द बेस्ट वंस। सो शी लेंट का है ये चॉकलेट बॉक्स और साथ में ये ब्रेसलेट, ठीक है। और मैं उनको कह रही थी कि ये जो है मैंने रोज़ अब पहना है बिकॉज एक हाथ में तो घड़ी थी तो दूसरे हाथ में समझ नहीं आ रही थी क्या पहनूं। तो नाउ आई विल बी वेयरिंग दीज। आपको पता है मुझे गोल्डन ज्वेलरी और इस तरह की चीज़ें बहुत पसंद है। एंड इट इज़ फ्रॉम एसेसरीज से है और इट लुक्स सो। So the next gift is from my husband and he has gifted me, sorry मैंने इसकी unpacking कर ली थी because I was so excited कि मुझे क्या gift किया है। So he has gifted me this United Dreams का perfume और इसकी unboxing मैं आपको करके दिखाती हूँ। इसकी बॉटल बहुत अच्छी है और जिनको पता है तो इसकी fragrance जो है, this is the bottle from inside is from United Dreams और इसकी जो फ्रेग्रेंस है दैट इज़ वेरी वेरी फ्रेश एंड यू नो बहुत अच्छी। सो थैंक यू। मारिया ने भेजा है विच इज़ ऑल्सो माई डियरेस्ट, ठीक है। सो शी इज़ नॉट हियर बट शी हैज़ सेंट अ गिफ्ट फॉर मी, सेंट मी दिस ब्यूटीफुल शर्ट एंड आई एम इन लव with this color, you know black is my favorite color। उस पे जो white embroidery है that is making my day। So thank you so much Maria for this beautiful shirt। I hope कि आप ये वीडियो देख रही होंगी and lots of love to Mikal and thanks to Farhan bhai as well, thank you so much। So मेरी इस बर्थडे पे काफ़ी अच्छी चीज़ें हो गई हैं। मेकअप भी मिल गया है, वॉच भी मिल गई है, ज्वेलरी भी मिल गई है, परफ्यूम भी मिल गया है, शर्ट भी मिल गई फ्रॉम माई लवली सिस्टर। ओके जी, द नेक्स्ट इज फ्रॉम माई लवली सिस्टर हीरा। शी हैज़ सेंट दिस, शी हैज़ गिवन मी दिस ब्यूटिफुल ड्रेस फ्रॉम गुल अहमद। इट इज़ 3 पीस अनस्टिच ड्रेस। मैं इसको पहन के आप लोगों को दिखाऊंगी और मैं उस वीडियो में मेंशन भी करूंगी व्हेन आई वेयर दिस। तो जो है ये बहुत ही प्यारा खद्दर का 3 पीस सूट है और ब्लैक, अगेन ब्लैक मेरी तो यू नो मौज हो गई। उसके बाद मेरी मदर ने एक तो वो घड़ी गिफ्ट, आई विल गेट इट स्टिच, आई विल वेयर इट एंड देन मैं आपको शो करूँगी। ये इस तरह का है मस्टर्ड कलर में, ठीक है। और ये वो तमाम गिफ्ट्स थे जो मैंने जो मुझे मिले इस बर्थडे पे एंड आई एम फीलिंग सो हैप्पी, सो लकी टू हैव ऑल ऑफ दीज गिफ्ट्स एंड थैंक यू सो मच उन सब का जिन्होंने मुझे याद रखा, मेरे लिए गिफ्ट्स लिए और मुझे दिए। मुझे बचपन से जो है ना अपनी बर्थडे सेलिब्रेट करने का, गिफ्ट्स लेने का बहुत ही ज़्यादा शौक होता है और मैं उससे भी बड़ी खुश हो जाती हूँ जब मुझे कोई विश कर देता है। तो मैं खुद सबको याद करा रही होती हूँ कि जी मेरी बर्थडे है तो डोंट फॉरगेट कि मुझे विश करें। सो या आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी एंड इफ यू डू प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल एंड स्टे ट्यून्ड।